बुलडोजर वाला। कोपरगांव नाम के एक गांव में बलविंदर नाम का एक बुलडोजर वाला रहता था। वो आसपास के गांव में उस बुलडोजर से जमीन को समतल बनाता, पुराने इमारतों को गिराता और झोप झाड़ वगैरह सफा कर देता। एक दिन बलविंदर का तबीयत बिगड़ गया तो उसने अपने बेटे विजयेंद्र को बुलाया। बेटा, मेरा तो उम्र हो गया है, अब परिवार का भार तुम्हें ही उठाना पड़ेगा। हमारा तो एकमात्र संपत्ति वो बुलडोजर ही है। थोड़ा तुम्हारा भुलक्कड़पन को कम करो और ध्यान लगाकर उसे चलाओ, वरना हमारे सर पे बहुत सारी कठिनाइयां आ सकती है। पापा, अब बिल्कुल चिंता मत करो, आप सिर्फ देखते रहो। उस बुलडोजर को चलाकर मैं परिवार का भार कैसे संभालता हूँ। दूसरे दिन सुबह सुबह पास का गांव का बुकिंग आया तो वो बुलडोजर लेके चला गया। उसे एड्रेस समझ में नहीं आया तो एक बंद दुकान के सामने बुलडोजर को रोका। नीचे उतरा और एक आदमी से एड्रेस पूछा। उसने कह दिया पता नहीं है तो आगे बढ़ गया। इस तरह एड्रेस पूछते पूछते वो काफी दूर निकल गया था और आखिर में वो उस गांव के बस स्टैंड तक आ पहुंचा। इतने में कोपरगांव जाने का बस आया। अरे, ये बस तो हमारे गांव जाती है, पर मैं ये गांव क्यों आया? चलो छोड़ो, बस है, चढ़ जाते हैं। इधर वो किराना दुकान वाला अपना दुकान खोलने आया। उसने देखा बुलडोजर दुकान के सामने खड़ा है तो वो दंग रह गया। आसपास देखा, कई लोगों से पूछा, पर किसी को कुछ पता नहीं था। इधर विजयेंद्र अपना घर पहुंचा। उसे देखकर पापा ने पूछा, अरे बेटा, अकेले आ गए? बुलडोजर कहाँ है? बुलडोजर? ओ हाँ, सच है, मैं कहीं भूल गया। अरे तू बुलडोजर भूल गया? वो क्या साइकिल है जो कहीं भूल के आ गया? जल्दी जाओ उसे ढूंढ कर ले आ। ढूंढ के तो ले आऊं, पर भूल गया कहाँ छोड़ आया, कहकर वो वहां से चला गया। इधर किराना दुकान का मालिक अपना दुकान खोल नहीं पा रहा था। उसने पुलिस वालों को फोन कर दिया। ऐसा ही चमनलाल आया। उसे समझ में नहीं आ रहा था बुलडोजर को चलाए कैसे। वो माथा पीटते रह गया। इतने में किसी ने आके कहा, सर ये पास के गांव का बलविंदर का है, अभी अभी अपने बेटे विजयेंद्र को दिया है और वो तो बड़ा भुलक्कड़ है, वहीं यहाँ छोड़ के गया होगा। चमनलाल ने तुरंत विजयेंद्र को बुलवा भेजा। अरे बाप रे, तू इतना बड़ा बुलडोजर भूल गया, तू महान है बाबा, अभी इसे ले जा। फिर से ऐसा किया ना, मैं तेरा चालान काट दूंगा। एक और दिन विजयेंद्र ने बुलडोजर को एक ढाबा के सामने रोक दिया और हैंड ब्रेक लगाए बिना गाड़ी से उतर गया। वो जैसे ही ढाबा के अंदर गया, बुलडोजर हिलने लगा और वो रास्ते पे चलते जा रहा था। बिना ड्राइवर का बुलडोजर को देखकर लोग डर के इधर उधर भागने लगे। बुलडोजर चलते चलते ट्रेन के पटरियों से टकराकर रुक गया। इधर पटरी पे ट्रेन आ रहा था। उसी वक्त एसआई चमनलाल वहां अपने जीप में पहुंचा। बुलडोजर देख के वो दंग रह गया। इधर ट्रेन तेजी से आ रहा था। बाप रे, ट्रेन अगर बुलडोजर से टकराया तो बहुत बड़ा ट्रेन एक्सीडेंट हो जाएगा। वो घबरा के क्या करे सोच रहा था। ट्रेन का ड्राइवर दूर से बुलडोजर देख के अलर्ट हो गया। ठीक बुलडोजर के सामने उसने ट्रेन रोक दिया। तब एसआई चमनलाल ने राहत का सांस लिया। इधर बुलडोजर फिर से हिल गया। बाप रे, ये तो फिर चल पड़ा। वो अपने जीप पे उसका पीछा करने लगा। इधर बुलडोजर रास्ते पे चला जा रहा था। एसआई को समझ में नहीं आ रहा था उसे रोके तो कैसे। बुलडोजर रास्ते पे चलते चलते एक ट्रैफिक सिग्नल के पास आ पहुंचा। लोग अपने बाइक कार वगैरह छोड़ के भागने लगे। बुलडोजर चलते चलते सिग्नल से टकराया और रुक गया और आसपास बड़ा ट्रैफिक जाम लग गया। कांस्टेबल, दौड़ के जाओ और विजयेंद्र कहाँ है उसे ढूंढ के लाओ। इतने में विजयेंद्र वहां पहुंचा और बोला, ओ तो मैंने बुलडोजर यहाँ छोड़ दिया था, मुझे याद ही नहीं रहा इसे यहाँ छोड़ा था, पूरा गांव इसके लिए चक्कर मारा। एसआई चमनलाल ने
खींच के उसे एक थप्पड़ जड़ दिया। तूने इसे यहाँ नहीं रखा, ये खुद यहाँ पहुंच गया। मेरी पूरी जिंदगी तेरी बुलडोजर से लोगों को बचाने में निकल जाएगी रे। अब कुछ नहीं हो सकता, मैं इसे अभी सीज कर रहा हूँ। विजेंदर जाने वाला था तो एसआई ने कहा, विजेंदर इसे जरा स्टेशन तक छोड़ दे भैया, इसे ले जाने के लिए ट्रक भी नहीं है हमारे पास। कुछ दिन बाद खुद बलविंदर स्टेशन आया। उसने फाइन भरा और अपना बुलडोजर साथ ले गया। देख बेटा, तेरा भुलक्कड़ मन लेकर तू इस बुलडोजर को चला नहीं पाएगा। तू इसे बेच दे और उन पैसों से कोई धंधा शुरू कर। कोई जरूरत नहीं पापा, आजकल तो मैं रोज बादाम खाता हूँ और इसके वजह से मुझे सब कुछ याद रहता है। आज चंदनलाल जी का घर तोड़ने का कॉन्ट्रैक्ट मिला है, मैं यूं गया काम निपटा के यूं आया, देख लेना, तब तुम्हें मुझ पर भरोसा होगा। कहकर वो चला गया। विजेंदर बुलडोजर लेके निकला। कुछ दूर गया, फिर रुक के सोचने लगा, वैसे ये चंदनलाल जी का घर है कहाँ? इतने में एक कार बुलडोजर के पास में आके रुका। सुनो भैया, एसआई चमनलाल जी का घर कहाँ है? चमनलाल, ये नाम तो सुना हुआ लगता है। छह, मैं तो ये भी भूल गया, अभी मुझे तो उसी का घर तोड़ने जाना है। फिर उसने कार वाले से बोला, सर जी मैं उसी तरफ जा रहा हूँ, आप चलिए मेरे पीछे पीछे। फिर वो बुलडोजर लेके एसआई चमनलाल के घर के पास पहुंच गया और बुलडोजर को घर पे चढ़ा दिया। ये देखकर एसआई, उसकी बीवी, उसका बच्चा डर के मारे बाहर भागे। कार में बैठा आदमी दंग होकर उन्हें देख रहा था। विजेंदर ने एसआई का घर मिट्टी में मिला दिया और एसआई चमनलाल दौड़ते हुए उसके पास आया। विजेंदर गाड़ी से उतरा और बोला, सर काम हो गया है, आप पैसे दोगे तो मैं निकलूं। काम हो गया? अबे ओ, ये घर तो मेरा परदादा ने बनवाया था। मेरा सुंदर सा घर को तोड़ के उल्टा पैसा मुझसे मांग रहा है। कहकर वो उसे मारने गया। इतने में एसआई की बीवी ने कहा, अजी एक बार उधर देखिए तो। एसआई ने टूटा हुआ घर की तरफ देखा। वहां पेटी भर भर के सोने गहने पड़े हुए थे। एसआई चौंक गया। ओहो, मेरे दादा और पापा जिंदगी भर ढूंढते रहे कि परदादा का छुपाया हुआ संपत्ति है कहाँ। उसने घर के नीचे ही छुपाया था, वो सोचा। एसआई ने विजेंदर के हाथ जोड़ लिए। फिर कुछ दिन बाद उसने विजेंदर को बहुत सारा रुपया पैसा इनाम में दिया। विजेंदर, तुम्हारे वजह से आज मैं बड़ा करोड़पति बन गया हूँ। जो पैसे मैं दे रहा हूँ, इनसे कोई धंधा खोलो और जिंदगी आराम से व्यतीत करो, पर दया करो, उस बुलडोजर को जल्द ही बेच दो। इसके बाद विजेंदर ने बुलडोजर बेच दिया, एक धंधा खोल लिया और जिंदगी आराम से बिताने लगा। उसे देखकर बलविंदर बड़ा खुश हुआ। ट्रैफिक चालान। एक गांव के चबूतरे पर बैठकर एक आदमी अखबार पढ़ रहा था और उसके पास एक और आदमी बैठा था जो झांक के अखबार में देख रहा था। इतने में जो आदमी पेपर पढ़ रहा था, उसे चक्कर आया और वो गिर गया। आसपास के कई लोग दौड़ के आए और क्या हो गया इनको, क्या हो गया इनको, पूछने लगे। तो पास में बैठा हुआ आदमी ने कहा, अरे गवर्नमेंट ने जो नई नई ट्रैफिक फेंस लगाया ना, वो पढ़ते पढ़ते चक्कर आके गिर गए, जल्दी एम्बुलेंस बुलाइए। उसने कहा। एक आदमी अपना घर पहुंचा तो उसके पापा, क्यों रे, तूने कहा था तेरे होने वाले ससुराल जाके एडवांस में दहेज ले आएगा, इतना देर क्यों हुई, है कहाँ पैसे? और कहाँ के पैसे पापा, रास्ता भर के पुलिस वाले चालान काटते ही रहे, उनको चालान भरते ही आया, लाख रुपए में से सिर्फ 1 रुपए बचा है अभी। अरे चाय के पैसे पूरे नहीं पड़े, इसलिए घर लौटाया, अभी चाय पीऊंगा। बेटे की बातें सुनकर बाप के होश उड़ गए। एक और घर में एक बेटे ने अपने बाप से कहा, पापा मैंने कहा सब्जी ले आऊं जल्दी, जरा बाइक देना तो मैं जाके ले आता हूं बाजार से। क्या लाइसेंस वाइसेंस है नहीं, तुझे बाइक दे दूं चलाने के लिए? अपना साइकिल का तो क्या करेगा, अपना साइकिल लेके जा, ज्यादा बकबक मत कर वरना टांगे तोड़ दूंगा तेरा। उस लड़के को अपने पापा पे बहुत गुस्सा आया। वो चुपचाप अपने पिता के अनुमति के बिना बाइक निकाला और निकल पड़ा। फिर काफी तेज से वो चला रहा था और जानबूझकर ट्रैफिक पुलिस वाले के सामने आके उसने गाड़ी रोका। लाइसेंस है, सी बुक है, सारे पेपर निकाल गाड़ी के। कोई पेपर नहीं है, आप फोटो खींच लो, चालान घर पर भेज दो, पापा चालान भर देंगे। वैसे भी चालान वही भरेगा ना जिसके नाम पे गाड़ी है, तब जाके मेरे पापा के होश ठिकाने आएंगे। एक बार एक आदमी अपने सर पर हेलमेट बांधकर रास्ते पे खड़ा था। फिर उस रास्ते से एक आदमी जा रहा था, इसने उससे लिफ्ट मांगा। पता है ये कौन सा गाड़ी है, पता है इसका कीमत क्या है, मैं तुम्हें लिफ्ट क्यों दूं भाई? उसने कहा।
ये गाड़ी कौन सी है, इसका कीमत क्या है मुझे नहीं पता, पर इतना जरूर पता है कि थोड़ी दूर में ही पुलिस खड़े हैं। इतना भी जानता हूँ कि आपके पास हेलमेट नहीं है। आप अगर मुझे लिफ्ट दोगे मैं आपको हेलमेट दूंगा, वरना सीधा जाओ और पुलिस वालों को चालान भरो। आजकल की जरूरत गाड़ी नहीं है, हेलमेट ज्यादा जरूरी है। चलो चलो। फिर उसे बाइक पर चढ़ाकर वो आदमी पुलिस वालों के पास से निकल गया और उनको पीछे छोड़ के आगे चला गया। एक जगह पर एक आदमी रास्ते के बाजू में मेज पर हेलमेट रख के बेच रहा था। एक आदमी बिना हेलमेट का जा रहा था, उसने दुकान पर गाड़ी रोक लिया। आइए बाबूजी आइए, नए हेलमेट का 1000 और रेंट पे ले जाएंगे तो 50। आइए बाबू आइए, नए का 1000 और रेंट पे 50। वो चिल्ला रहा था। अरे ये हेलमेट कोई रेंट पे भी लेता है क्या? साहब आगे पुलिस वाले हैं, चालान काट रहे हैं। बिना हेलमेट का उन लोगों ने पकड़ लिया तो चालान भरना पड़ेगा, और चालान इतना ज्यादा है कि घर बेचना पड़ेगा आपको। वही मेरे से रेंट पे ले जाओगे तो सिर्फ 50 रुपए। आप 1000 रुपए डिपॉजिट कर दीजिए, हेलमेट लेकर पुलिस वालों को पार कर जाइए। उस तरफ मेरा आदमी खड़ा है, उसे हेलमेट वापस कर दीजिए, आपका 1000 आपको तुरंत वापस। इतना सिंपल है। फिर उस आदमी ने हेलमेट पहन लिया और पुलिस वालों को पार कर गया। फिर उस तरफ उसने एक और आदमी को हेलमेट सौंप दिया, अपना डिपॉजिट वापस लिया और अपने रास्ते चला गया। रास्ते पर एक लड़का एक टी शर्ट पहने हुए दूसरा टी शर्ट हाथ में पकड़ के खड़ा था। उस टी शर्ट के ऊपर एक काला रंग का बेल्ट का डिजाइन था। ए टी शर्ट ले लो बाबू ले लो, सीट बेल्ट वाला टी शर्ट, 100 रुपए में टी शर्ट, सीट बेल्ट वाला टी शर्ट। इसे पहनोगे सीट बेल्ट की जरूरत नहीं पड़ेगी, किसी को भी पता नहीं चलेगा। 100 रुपए में टी शर्ट, सीट बेल्ट वाला, सीट बेल्ट टी शर्ट। वो चिल्ला रहा था। एक आदमी मस्त पिया हुआ था और हिलते ढुलते अपना गाड़ी चला रहा था। उसे ट्रैफिक पुलिस दिखे तो वो गाड़ी से उतरा और गाड़ी ढकेलते हुए चलने लगा। रोक रोक रोक, गाड़ी के पेपर्स निकाल, ड्राइविंग लाइसेंस निकाल। हेलमेट क्यों नहीं पहला? आपको फाइन भरना पड़ेगा, चलिए फाइन भरिए। उसने कहा, बाइक ढकेल के ले जा रहा हूँ, मुझे पेपर किस काम के? मैं थोड़ी ना गाड़ी चला रहा हूँ, हेलमेट क्यों पहनूं? कहकर गाड़ी ढकेलते हुए वो वहां से निकल गया। उसकी बातें सुनकर पुलिस वाला दंग रह गया। कुछ दूर जाकर वो गाड़ी पे चढ़ बैठा, गाड़ी स्टार्ट किया, पुलिस वाले को टाटा किया और वहां से निकल गया। एक दिन उस गांव में एक सच्चा पुलिस ऑफिसर ट्रांसफर होके आया। उसका नाम था जितेंद्र। एक दिन वो ड्यूटी पर था। एक युवक भयंकर स्पीड में अपने बाइक पे उसके सामने से निकल गया। फिर जितेंद्र ने एक जगह पर उसे रोका और उससे कहा, आरसी, लाइसेंस, इंश्योरेंस, सारे पेपर निकालो। हेलमेट क्यों नहीं पहना आपने? बाकी सब कुछ है पर लाइसेंस नहीं है, अभी लेने ही वाला हूं। मुझे हेलमेट से चिढ़ा है साहब। आपको क्या चाहिए और कितना चाहिए बोलिए ना। मुझे कितना चाहिए बाद में बताता हूँ, पर ये तो बताओ इतना तेजी से क्यों गाड़ी चला रहे थे? बाथरूम जाने की जल्दी है क्या? सर जी इज्जत देके बातें कीजिए। मेरा बाप बहुत बड़ा बिजनेसमैन है और मेरी माँ बहुत बड़ी डॉक्टर है। मेरा नाम हेमंत है, शहर का बच्चा बच्चा मुझे जानता है। ऐसा क्या? अरे गलती से तुम्हें रोक लिया। एक बार तुम्हारे पापा को फोन लगाओ ना, मैं सॉरी बोलना चाहता हूँ। बहुत खुश होकर फोन का नंबर मिला के उसे दे दिया। हेलो, हेमंत आप ही का बेटा है? मैं ऐसा ही जितेंद्र बोल रहा हूँ। माफ कीजिएगा सर, आपका बेटे का अभी बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ है। स्पॉट में उसकी मृत्यु हो गई सर। इधर ही हुआ है, बस स्टैंड सेंटर के पास। जी जी, हाँ हाँ हाँ, कहकर उसने फोन काट दिया। इसके बाद हेमंत के माता पिता घबराए हुए एक कार में वहां पहुंचे। सर कहाँ है मेरा बेटा, बताइए ना, मैं उसे आखिरी बार देखना चाहती हूँ। अरे सर मेरा बेटा कहाँ है सर? घबरा के उनके पसीने छूट गए थे। आपका बेटा वहां है। हेमंत थोड़ी दूर खड़ा था। जितेंद्र ने उसकी तरफ इशारा कर दिया। What nonsense is this? आपने इस तरह का झूठ क्यों बोला? किस तरह का पुलिस ऑफिसर हो आप? इतने गैर जिम्मेदार हो आप? गैर जिम्मेदार तो आप हैं। पैसे कमाने के चक्कर में बच्चे क्या कर रहे हैं ये भी आपको नहीं पता और मुझे जिम्मेदारी सिखा रहे हो। बच्चे जो मांगते हैं खरीद देना आपकी जिम्मेदारी है, मैं मानता हूँ, पर यह भी देखना चाहिए कि क्या खरीद रहे हैं। आपके बेटे के लिए 350 सीसी की बाइक की जरूरत है। आपने बाइक तो खरीद लिया, पर लाइसेंस कहाँ है उसका? क्या आप जानते हैं वो कितनी तेजी से चला रहा था? ऊपर से सर पर हेलमेट भी नहीं है। उसे कुछ हो जाए और कल इसी तरह का फोन सच में आ जाए तो आपका हालत क्या होगा? सोच के देखा? उसके बातें सुनकर माँ बाप दोनों सर झुका लिए। इस देश के नागरिक होने के नाते हमें देखना चाहिए कि हम अपना कर्तव्य कर रहे हैं कि नहीं, या
इस देश के नागरिक होने के नाते अपना कर्तव्य हम किस हद तक निभा रहे हैं, इसके बाद सरकार या परिस्थितियों के बारे में हमें बात करना चाहिए।